Good morning, students. I hope you are liking my videos. Today I am here with online classes for 9th class. We are starting at 9th classes with the maths first chapter, number system. In this session, we learned how we can classify our numbers. The first we have natural numbers. Suppose you are running on this number line. You are running on this number line and you are collecting the numbers only. Suppose you have a bag in your hand and you are collecting, you are putting number 1, 2, 3, 4, 5 up to infinity. So these numbers are called natural numbers. All counting numbers on a number line are called natural numbers. The numbers jinko hum count kar sakte hain, usko hum kaun se numbers bolte hain? Natural numbers. We usually define natural numbers with the capital N. Hum denote karte hain natural numbers ko with the capital letter N. So here we have all the natural numbers 1 to infinity. Next we have a whole number. Suppose you have collected all the counting numbers in your bag. You came back and you saw a 0 lying over here. You put that 0 in your bag. Now in your bag you have all the whole numbers. Means all natural numbers along with 0 are called natural numbers. हमारे पास नेचुरल नंबर्स तो आ ही गए थे बैग में 1 से लेके इंफिनिटी तक. जब हमने उसमें 0 को ऐड कर दिया, अब हमारे बैग में 0 भी है और 1 से लेके इंफिनिटी हमारे पास सारे नंबर्स भी हैं. तो कलेक्टिवली हम उन नंबर्स को कौन से नंबर्स बोल रहे हैं? होल नंबर्स. तो होल नंबर्स, वी डिफाइन होल नंबर्स विद अ कैपिटल लेटर W. नाउ वी हैव 0 1 2 टू इंफिनिटी इन आवर बैग. नेक्स्ट, suppose you have collected all the whole numbers, means you have collected 0 and counting numbers 1 to infinity in your bag. Now in your bag, all the numbers, counting numbers and 0 is there. Now, ab yahan tak pahunch gaye the, yahan pe, yahan se. Now you are collecting all the negative numbers also, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4 to minus infinity. Now you have put all the minus 1, minus 2, minus 3, minus 4 से लेके सारे minus infinity तक number आपने bag में डाल लिए. अब आपके पास क्या है bag में? All whole numbers तो है ही, along with negative numbers. तो in collectively numbers को हम क्या बोलेंगे? Integers. अब आपके bag में अब तक क्या आ गए? सारे integers आ गए and we denote that integers with the capital letter Z. तो आपके पास अब bag में क्या है? नेगेटिव इंफिनिटी, 0 अप टू पॉजिटिव इंफिनिटी. मींस आपके बैग में सारे नेगेटिव नंबर्स है, 0 है, सारे काउंटिंग नंबर्स हैं. तो आपको नहीं लगता कि आपने सारे नंबर्स कलेक्ट करके नंबर लाइन से सारे नंबर्स उठा के अपने बैग में डाल लिए? मे बी और मे नॉट बी. सो आपके दिमाग में ये नहीं आया कि मैंने 1/2 तो डाला ही नहीं. यू मस्ट हैव लर्नड अबाउट फ्रैक्शंस इन योर प्रीवियस क्लासेस. These are fraction numbers. तो हमने सारे counting numbers डालिए, 0 डालिए, negative numbers डालिए, but मैंने fractions को नहीं डाला bag में. तो मतलब there must be somewhere fraction numbers हैं जिसको मैं अभी भी bag में डालना मेरा बनता है. तो all any number is a rational number. अब मैं आपको बताती हूँ कि rational number का नाम हमने कहाँ से लिया? Ratio से. Rational number actually आया ratio से. तो any number is a rational number if it can be written in the form of p by q. जब मैं किसी भी number को, जैसे 1/2 है, here 1 represent p and 2 represent q. जब मैं किसी भी number को p by q की form में लिख सकती हूँ, where p is a integer, जहाँ पे p एक मेरा integer है और q भी मेरा एक integer है. Again, I'm coming up to integer. Integer बोलते किसको हैं? जिसमें सारे whole numbers आ गए, मतलब 0 आ गया, counting numbers आ गए, along with the negative numbers. तो सारे negative numbers भी आ गए. तो यहाँ पे p को replace मेरा counting number भी कर सकता है, मतलब 1 से infinity भी कर सकता है, 0 भी कर सकता है, और negative number भी मेरा p को replace कर सकता है. Similarly with the q, means here p and q are integers, जहाँ पे मेरे p और q both क्या होंगे? Integers होंगे. And q not equals to 0. और मेरा q 0 नहीं हो सकता. यहाँ पे इसने एक condition दे दी कि आपका q 0 नहीं हो सकता. अगर मेरा q 0 हो जाएगा, चलो करके देखते हैं. Suppose मैंने p को 3 value, p की 3 value ले ली and मैंने q को 0 ले दिया. अब ऐसा क्या हो सकता है कि मेरे पास 0 items हैं, उसमें से मैंने 3 items
आइटम्स ले लिए? नो, इट वुड नेवर बी पॉसिबल. जब मेरे पास कोई आइटम है ही नहीं तो उसमें से मैं 3 आइटम्स ले कैसे ले सकती हूँ? नॉट पॉसिबल. तो इसको हम क्या बोलेंगे? अनडिफाइंड. तो दैट इज वाई क्यू कांट बी जीरो. क्यों किसी भी केस में जीरो नहीं हो सकता? फाइन. तो एक कंडीशन यहाँ पे दे दी जो आपको हमेशा ध्यान रखनी है कि क्यू कांट बी जीरो. तो अगेन हैव अ क्विक रिकैप. वी हैव अ नेचुरल नंबर्स. ऑल द काउंटिंग नंबर्स फ्रॉम 1 टू इनफिनिटी आर नेचुरल नंबर्स एंड वी डिफाइन नेचुरल नंबर्स विद अ कैपिटल लेटर एन. नाउ 1 से लेके इनफिनिटी तक तो मेरे नेचुरल नंबर्स हैं. व्हेन आई ऐड जीरो इन दोज नंबर्स आई हैव कलेक्टेड ऑलरेडी इन माई बैग, तो वो सारे नंबर्स मेरे बैग में जो नंबर्स हैं वो कौन से नंबर्स बन जाएंगे? होल नंबर्स. अब मैंने जीरो को कलेक्ट कर लिया, सारे काउंटिंग नंबर्स को कलेक्ट कर लिया. अब मैंने किसको किसको पिक करना स्टार्ट करा है? सारे नेगेटिव नंबर्स को. अब मेरे बैग में सारे नेगेटिव नंबर्स हैं, जीरो है, पॉजिटिव नंबर्स हैं, तो अब मेरे बैग में कलेक्टिवली क्या हो गए? इंटीजर्स हो गए. नाउ सबको कलेक्ट करने के बाद मुझे याद आया कि मेरे वो नंबर तो रह गए जो फ्रैक्शन की फॉर्म में होते हैं. तो अब मैं कौन सा नंबर्स कलेक्ट करके अपने बैग में डाल रही हूँ? सारे के सारे ऐसे नंबर्स जो फ्रैक्शन रेशियो की फॉर्म में है. बताया ना मैंने कि यहाँ से रैशनल नंबर का नाम आया कहाँ से? रेशियो से, जो कि मेरी किस फॉर्म में है? रेशियो की फॉर्म में है. पर उन्होंने एक कंडीशन दे दी कि इसमें पी और क्यू की फॉर्म में होना चाहिए, जो कि पी भी कोई इंटीजर्स हो सकता है. इंटीजर्स मतलब होल नंबर्स, नेचुरल नंबर्स और नेगेटिव सबका मिक्सचर हो सकता है, और क्यों भी मेरा इंटीजर हो सकता है, बट विद वन कंडीशन कि क्यों कभी भी जीरो नहीं हो सकता. एज आई ऑलरेडी एक्सप्लेन यू कि अगर जीरो हो गया क्यों, तो वो चीज क्या बन जाएगी? अनडिफाइंड. हम उसको डिफाइन नहीं कर पाएंगे. तो अब तक आपके बैग में सारे काउंटिंग नंबर्स हैं, जीरो है आपके बैग में, आपके बैग में नेगेटिव नंबर्स हैं, आपके बैग में वैसे नंबर्स भी हैं जो रेशियो के फॉर्म में है. Now the thing is that कि हम rational numbers को denote किसके साथ कर सकते हैं? हम rational numbers को capital letter Q से denote कर सकते हैं. अब Q आया कहाँ से? Q represent for caution. Caution आपने पढ़ा है division करते समय हमारा जो answer आता है, जैसे 1/2 को जब मैं divide करती हूँ जो मेरा answer आता है उसको caution बोलते हैं. इसी से इसका denotion आया था, इसीलिए rational numbers को हम capital Q से denote करते हैं. तो मुझे इन सब बातों से एक चीज तो समझ में आ ही गई है कि अब मेरे बैग में सारा कुछ आ गया. मेरे बैग में पॉजिटिव नंबर्स आ गए जिनको मैं काउंट कर सकती हूँ, जीरो भी आ गया, और मेरे पास सारे वो नंबर्स आ गए जो किसकी फॉर्म में है? रेशियो की फॉर्म में है. लेट्स एक्सप्लेन इट फर्दर मोर विद ग्राफिकल ऑर्गेनाइजर. अब ग्राफिकल ऑर्गेनाइजर में मैं क्या कर रही हूँ? I have a natural numbers. अब natural numbers मुझे पता है कि 1, 2, 3, 4 से वो infinity पे जाते हैं. फिर मेरे पास है whole number, whole numbers. इसको zero ले लो. Because zero plus natural numbers मिला के मैंने कौन से numbers बनाएगा? Whole numbers. जीरो प्लस ऑल द नेचुरल नंबर्स मेक अप अ होल नंबर फॉर मी. अब मेरे पास होल नंबर्स आ गए, अगर मैं इसमें प्लस कर दूं सारे नेगेटिव नंबर्स, तो मेरे पास सारे होल नंबर्स प्लस नेगेटिव नंबर्स क्या बनाएंगे? श्योरली इंटीजर्स बनाएंगे. अब अलोंग विद ऑल द रेशियो, ऑल द यू ऑल्सो कैन फ्रैक्शंस, फ्रैक्शन नंबर्स, तो वो सारे मिलके मेरे क्या बनाते हैं? रैशनल नंबर्स. व्हाट इज द पर्पस ऑफ डिस्कसिंग विद यू ग्राफिकल ऑर्गेनाइजर? यहां से आपके सारे ट्रू और फॉल्स क्लियर हो जाते हैं. हमें नॉर्मली पेपर्स में ये पूछा जाता है कि ऑल नेचुरल नंबर्स आर होल नंबर्स. All natural numbers are whole numbers. तो इस डायग्राम से हमें क्लियर है कि सारे के सारे natural numbers whole numbers हैं. Yes, all natural numbers are whole numbers. फिर हमसे पूछा जाता है क्वेश्चन, all whole numbers are integers. Yes, all whole numbers are integers. क्योंकि सारे whole numbers integers में आते हैं.
इंटीजर में हमारा होल नंबर्स आ गए, होल नंबर्स में मेरे नेचुरल नंबर्स आ गए, तो यहाँ से मेरा ट्रू और फॉल्स का जो रहता है वो हमेशा क्लियर हो जाता है, और फिलअप्स जो रहती हैं हमारी वो भी बहुत अच्छे से क्लियर हो जाती हैं विद दिस ग्राफिकल ऑर्गेनाइजर। तो यहाँ तक हमने समझा कि हाउ आई कैन क्लासीफाई नंबर्स अकॉर्डिंग टू अ नंबर सिस्टम, हाउ आई कैन क्लासीफाई अ नंबर वेदर इट इज अ नेचुरल नंबर, होल नंबर, इंटीजर्स और अ रैशनल नंबर्स। तो यहाँ तक आप एनसीईआरटी इसको समझने के बाद यू कैन ट्राई द एक्सरसाइज 1.1 ऑफ एनसीईआरटी और आप उसको अच्छे से समझ पाएंगे कि इसमें एक्चुअली वो बोल क्या रहा है, बिकॉज दिस इज द स्टार्टिंग ऑफ दिस चैप्टर बेसिक आइडिया। सो होप यू हैव एंजॉयड दिस वीडियो, आई होप यू विल रिवाइज ऑल योर कॉन्सेप्ट्स ऑफ द प्रीवियस क्लासेस ऑल्सो, कीप लाइकिंग, शेयरिंग एंड सब्सक्राइबिंग माई वीडियोज, थैंक यू।